हम यहाँ पर स्टार्टअप महाकुंभ में हैं, ये याद रखिए, सबसे बड़ा उत्सव है भारत में जो हो रहा है भारत के स्टार्टअप्स को सेलिब्रेट करने के लिए। यहाँ पर हमने देखा है कि स्टार्टअप्स, इन्वेस्टर्स सब एक ही छत के नीचे आ रहे हैं और ये एक फर्स्ट ऑफ अ काइंड रैली, पहली बार जो है भारत इसमें एक स्टेप ले रहा है, इस फेस्टिवल को सेलिब्रेट कर रहा है। याद रखिए कि भारत में अब हमने देखा है कि टियर 2 टियर 3 शहरों में भी जो यूथ है, जो युवा है वहाँ पर, वो इस इनोवेशन ड्राइव को लीड कर रहे हैं। स्टार्टअप का मतलब पहले खाली बेंगलुरु होता था, लेकिन जैसे कि प्रधानमंत्री मोदी ने भी कहा, अब हम स्टार्टअप कल्चर जो देख रहे हैं वो पूरे ही भारत में स्प्रेड देख रहे हैं। 600 डिस्ट्रिक्ट से भी ज़्यादा जहां पर हम देख रहे हैं कि स्टार्टअप ड्राइव जो है बहुत ही ऊंचाइयों पर जा रहा है। याद रखिए भारत में अभी 1 लाख से भी ऊपर स्टार्टअप्स हैं, 1.15 लाख रजिस्टर्ड स्टार्टअप्स हैं और भारत में अभी हम इनोवेशन का जो ड्राइव देख रहे हैं कि महिला जो है वो भी एंटरप्रेन्योरशिप लीड कर रही है। हम देख रहे हैं इससे युवा जो है काफ़ी जॉब क्रिएशन, जॉब जनरेशन कर रहे हैं। तो इस उत्सव के दौरान हम जो देख रहे हैं कि सारे ही इन्वेस्टर्स और स्टार्टअप्स जब साथ में आ रहे हैं, तो ये उत्सव जो है एक मैसेज है, एक संदेश है पूरे देश को, पूरे वर्ल्ड को कि देखिए भारत जो है इनोवेशन को बहुत सीरियसली ले रहा है और भारत जो है अपनी इनोवेशन रैंकिंग को भी जो है बेहतर करने की पूरी कोशिश कर रहा है। कैमरा पर्सन जेवियर थॉमस के साथ साक्षी बजाज, NDTV इंडिया के लिए। किसी ने ऐसा नहीं सोचा था कि स्टार्टअप के क्षेत्र में भारत कुछ ऐसा कर दिखाएगा, ये कहना है केंद्रीय मंत्री पीयूष गोयल का। हमारे सहयोगी ऋषभ ने उनसे बात की, उन्होंने कहा कि यहाँ एक से बढ़कर एक स्टार्टअप हैं। सुनते हैं बातचीत का एक हिस्सा। विराट द स्टार्टअप महाकुंभ विद यूनियन मिनिस्टर पीयूष गोयल। सर, वी आर वॉकिंग, वी आर डूइंग अ वॉक थ्रू। व्हाट आर यू सीइंग इन टर्म्स ऑफ द एनर्जी एंड द सेक्टर्स दैट आर ऑन फोकस हियर? हु कुड हैव एवर इमेजिनड that India's startup ecosystem presented at one place at one venue can generate so much enthusiasm, so much energy. This is the future of India. This shows you that our young men and women truly, if given the opportunity, can do wonders. Any startups that you've seen that have... No, I think each one is better than the other. So I truly believe that this is only the beginning. It's the first time this has been attempted anywhere in the world. And this will be the forerunner of many such engagements. We plan to make the Startup Mahakumbh an annual affair. And going forward, India will become the hub of innovation. India will be showcasing to the world year on year even bigger, even better ideas. And I have absolutely no hesitation in predicting going forward, India is going to show to the world innovation at affordable prices and truly help to make the life of every citizen better. Young men and women from colleges across the country who are coming to specially visit the Startup Mahakumbh, we have nearly 2,000 plus participants in the various seminars, conferences, which cover different sectors, and we have some delicious filter coffee if you would like to have it with me. And this is India's very own filter coffee, which will going forward, I think, take India to the world in terms of branded coffee. We'll make sure we give Starbucks a run for their money. नायका की फाउंडर और सीईओ फाल्गुनी से बात की हमारी सहयोगी साक्षी बजाज ने। बातचीत में उन्होंने महिलाओं के लिए खास संदेश दिया, सुनिए। We are at the Startup Mahakumbh and we are joined by Falguni Nair, the founder and CEO of Nykaa, for a very special interaction. Thank you so much for your time. I'd like to begin by asking you your message to women entrepreneurs at the Startup Mahakumbh. I think my message to women always is that believe in your dreams. And commit to them. Don't be afraid to let the spotlight of your life be on you, and it'll be worth it. So the main message is that they must also dare to dream and pursue, you know, the desires of their own. Main thing is to create a business that is really loved by the consumer. I think what Nykaa today is proud of and can't be measured is all the consumer love that we have. And you can see it all throughout the social media or all our accounts or the kind of reviews we get from our customers or in every simple way, the way consumers embrace us and our platforms. So I think
consumer love is the most important thing. And the stakeholders have to be, everybody is a stakeholder. The society has to be a stakeholder, the employees are a stakeholder, the brand partners are a stakeholder, consumers are a stakeholder. And if you build a business that is for all and also is sustainable and environmentally friendly, I think such a business will continue to grow to scale. And it'll have a journey of its own, it'll have a pace of its own, but it will continue to move forward. Right, all the girls who are obsessing over the Nykaa app and products and cosmetics at large, who would want to know, what is Falguni Nair's go-to product? I think go-to products increasingly women or men also are consuming far more number of products. So if you look at it, I think Nykaa always says that it starts with people having 5 products in their basket to having 40 to 50. So I can't have a one go-to product. If you ask me, it'll be a very long list. So it's better not to waste time on it. स्टार्टअप के इस जलसे में झारखंड के एक युवा उद्यमी पहुंची हैं। इनका नाम है मुस्कान, जमशेदपुर की रहने वाली हैं। मुस्कान कान के झुमके बनाती हैं, ये मिट्टी से बने हुए हैं। इनके हुनर के बारे में हमारी सहयोगी साक्षी ने बात की, सुनते हैं। हम यहाँ पर स्टार्टअप महाकुंभ में हैं। ये स्टार्टअप महाकुंभ का जो उत्सव है, इधर हम देख रहे हैं कि भारत में कितने स्टार्टअप हैं। टियर 2 टियर 3 सिटीज से सबसे ज़्यादा जो है हम देख रहे हैं युवा जो है स्टार्टअप्स की शुरुआत कर रहे हैं, इनोवेशन कर रहे हैं। जो महिला है वो भी एंटरप्रेन्योरशिप को कैसे लीड कर रही है। याद रखिए, प्रधानमंत्री मोदी ने भी कहा था कि देखिए, अब हम देख रहे हैं कि युवा जो टियर 2 टियर 3 सिटीज़ में हैं और टियर 2 टियर 3 शहर में हैं, वो जो है स्टार्टअप इनोवेशन को लीड कर रही है। खाली बेंगलुरु ही नहीं इसको लीड कर रहा, और इसका एक एग्जाम्पल जो हम देख रहे हैं आज वो स्टार्टअप में है। अक्षय नाम है स्टार्टअप का और इनकी फाउंडर है मुस्कान। मुस्कान, बहुत धन्यवाद आपके समय के लिए। आप हमें ये बताइए कि आपके मन में ये जो आपने इयररिंग्स का स्टार्टअप किया है, कीचेन्स, ये सब मट्टी के बने जो हैं झुमके जिसे आप कह रही हैं, हाँ, आप अपनी कहानी बताइए। आपने कब सोचा कि आप ये स्टार्टअप शुरू करेंगी और ये जमशेदपुर में आपने शुरू किया? जमशेदपुर से हैं आप? हाँ जी, नमस्ते। मैं जमशेदपुर झारखंड से हूँ। मैं जब कॉलेज आई थी तो मैंने जयपुर विजिट किया था, एंड जब मैं वहाँ से आई तो मेरे कॉलेज में एक प्लेस था वी लव स्टार्टअप करके। मैंने देखा ये कैसे बच्चे जो दिन रात काम करते हैं, मुझे भी ऐसे खुद का कुछ शुरू करना है। तो मैंने देखा जो आर्टिशंस हैं, काफ़ी महिलाएं जो बंजारा आर्टिशंस हैं, इनके प्रोडक्ट्स मार्केट तक नहीं पहुँच रहे। तो तब मैंने शुरुआत की थी, बट फिर बीच में कोविड आ गया था, तो कोविड में हम ज़्यादा काम नहीं कर पाए। उसके वजह से मुझे घर वाले, आप जानते ही हैं, हम लड़कियों के घर वाले होते कि अभी आपको पढ़ाया है, फिर आपको जॉब करना है। तो फिर मैंने TCS ज्वाइन किया, फिर मैंने रिज़ाइन किया TCS। उसके बाद मैंने इस पर पूरी तरह काम किया। अभी हमारे साथ 15 गांव की ही लेडी लोग काम करती हैं, जो जिनको हम सिखाते हैं। हम खुद से स्टेट गवर्नमेंट से हमने ट्रेनिंग ली है, झारखंड स्टेट गवर्नमेंट से हमने ट्रेनिंग ली है, माटी कला बोर्ड से। हम और भी लोगों को सिखा रहे हैं। हमारे साथ टोटल अभी तक 15 महिलाएं काम कर रही हैं हमारे साथ, और हम एक साथ काम करते हैं, नए नए कॉन्सेप्ट पे काम करते हैं। वो लोग अभी, मैं यहाँ आपके सामने बैठी हूँ, अभी वो लोग जमशेदपुर में खुद एग्जिबिट कर रही है, खुद से जाके सेल कर रहे हैं अपने प्रोडक्ट्स, खुद से मार्केट में लोगों से बात कर रही है। तो जी बिल्कुल, जैसे कि आपने कहा, जब आपने ये आइडिया सोचा, घर वालों ने कहा कि रिज़ाइन क्यों करना है, जॉब होनी चाहिए, ये एक माइंडसेट है जो अब धीरे धीरे बदलाव जो है आ रहा है भारत में, कि महिला भी अपना खुद का बिजनेस जो है शुरुआत कर सकती है और काफ़ी सफलता पा सकती है। मुस्कान के अक्षय नाम के बिजनेस से हमें यही दिख रहा है। लेकिन ऐसी क्या मुश्किल थी, खासकर फंडिंग में, जब आपने देखा कि फंडिंग, आप अपना जो है 15 महिला जो आपके साथ काम करती हैं, उनकी तनख्वाह, उनकी वो आप कैसे संभाल रही हैं, फाइनेंशियल्स आप अपने कैसे संभाल रही हैं बिजनेस? मैम, जब एक तारीख आती है ना, तो हमारे लिए सबसे मुश्किल होता है वो फर्स्ट को, जो आपको सैलरी भेजना है एक एक जन के अकाउंट में। क्योंकि मैम, जो हमारे साथ महिलाएं काम कर रही हैं, उनमें से कुछ सिंगल मदर भी है, जिनके सिर्फ बच्चे हैं और वो स्कूल जाते हैं, उनका सारा फीस वगैरह वो खुद मैनेज करती है। तो वो एक तारीख हमारे लिए मुश्किल होता है, बट फिर भी मैम, हर महीना ऐसा होता है कि कुछ ना कुछ अपॉर्चुनिटी हमारे पास आ जाती है कि वो हमारा फुलफ़िल हो जाता है, और कुछ एक आध दिन का प्रॉब्लम आता है, वो मैनेज हो जाता है किसी तरह।
को मैनेज हो रहा है आपके फाइनेंशियल्स, 15 महिला को आप जो है तनख्वाह दे रही हैं और एक पुरुष भी हैं जो आर्टिजन है वो भी हैं आपकी टीम में, और ये पूरी ही टीम को आप सिंगल हैंडेडली चला रही हैं। आपने देखा कि ये स्टार्टअप जो है, स्टार्टअप को कितने साल हुए हैं? मैम लास्ट जुलाई मैंने रिज़ाइन किया था और ये अभी आप जो ग्रोथ देख रहे हैं ये लास्ट 8 महीनों का है, और हमने अपने प्रोडक्ट्स लंदन तक पहुंचाए हैं। हमारा एक टीम मेंबर भी है वहाँ पे जो वहाँ पे भी काम कर रहा है, और अभी हमारे साथ जो महिलाएं जो काम कर रही हैं उनको भी हम अपने साथ लंदन लेकर जाने वाले बहुत जल्द। सो जमशेदपुर से आप देख सकते हैं एक महिला ने जो एक बिजनेस स्टार्ट किया, एक स्टार्टअप की शुरुआत करी, हिम्मत लेकर खुद अपने जॉब पर रिजाइन कर आज वो बोल रहे हैं कि देखिए उनके प्रोडक्ट्स लंदन भी पहुंच गए हैं। तो ये दिखा रहा है इंडिया की, भारत की इनोवेशन की कहानी और कितनी दूर तक ये जा सकती है, इसकी कोई सीमा नहीं है। तो अंत में हम आपसे पूछना चाहेंगे अब आगे जाके आपकी क्या विजन है, क्या सपने हैं? आपने अभी तो कहा है कि देखिए मट्टी के झुमके अक्षय नाम से आपने जो है बंजारा की गांव की औरतों को एक तरह से लाइमलाइट में आपने जो है अपनी विजन देखी, आप उनको लेके आई, लेकिन अब आगे जाके क्या सपने हैं कि ये ब्रांड और कहाँ तक जाएगा, और आगे जाके क्या आप अपनी टीम को बढ़ाना चाहती हैं और क्या क्या जो है आप करना चाहती हैं, क्योंकि सोशल मीडिया का और टेक्नोलॉजी के एरा में हम रह रहे हैं, तो आप कैसे अपने ब्रांड को और ऊंचाइयों तक पहुंचाना चाहते हैं? मैम जैसे कि है हर दिन कुछ नए टेक्नोलॉजी आ रही, तो आपको खुद भी बहुत सारी चीज़ें सीखनी भी पड़ती है। मैंने जो पढ़ाई किया है उसके बाद भी वो एंटरप्रेन्योरशिप का ही कोर्स था, बट मुझे अभी भी बहुत कुछ सीखना पड़ता है क्योंकि हर दिन कुछ नया आ रहा है, हर दिन कुछ नया चैलेंजेस भी आता है, हर दिन कुछ ना कुछ नया हम फेस करते हैं अपने डे टू डे लाइफ में। हम अभी ये सोच रहे हैं कि हम नेक्स्ट ईयर तक, हमारे वहाँ पे और भी लोकल वुमेन हैं जिनको काम की ज़रूरत है, हमारा अप्रैल से एक और बैच शुरू होता है जिसमें हम ट्रेनिंग देना शुरू करते हैं, तो अभी हम नेक्स्ट अप्रैल जो अभी नेक्स्ट अगला महीना जो आ रहा है उसमें हम कम से कम और 15 वुमेन को फिर से वापस से आप ट्रेनिंग सेशन में ले रहे हैं, क्योंकि 15 वुमेन का बैच हम बनाते हैं एंड हम ट्राई करें कि हम नेक्स्ट ईयर तक कम से कम 100 और जो हमारे आसपास लोग हैं जिनको चाहिए, जो काम चाहते हैं, काम करना चाहते हैं, तो हम उनको आगे लेकर बढ़ना चाहते हैं। जी ऑल द बेस्ट। आपकी क्या उम्र है मुस्कान? 24, खाली 24 वर्ष की हैं, 24 साल की मुस्कान देखिए, और वो ट्रेनिंग से लेकर अपने प्रोडक्ट्स के लिए, अपने ब्रांड के लिए क्या सपना देख रही हैं, कितनी औरतों को, महिलाओं को जॉब्स दे रही हैं, नौकरियां जो हैं बढ़ रही हैं, इससे कर्मचारी जो हैं बढ़ रहे हैं, और जैसे कि आपने सुना उनसे कि गाँव में जो औरतें थी जो पहले अपनी जो कला को नहीं दिखा पा रही थी, आज वो जमशेदपुर से लंदन तक अपनी कला दिखा पा रही हैं। बहुत बहुत धन्यवाद आपके समय के लिए, और ये जो है स्टार्टअप महाकुंभ की बस एक कहानी है, और ये दिखाती है कि भारत की जो स्टार्टअप इनोवेशन की कहानी है वो कितनी दूर तक जाने वाली है आने वाले समय में। साक्षी बजाज, एनडीटीवी इंडिया के लिए, कैमरा पर्सन जेवियर थॉमस के साथ। स्टार्टअप्स के इस जलसे में बीन बैग की संस्थापक अचित्रा बोरगोहेन भी पहुंची। ये हार्डवेयर के कचरे को रिसाइकल करने में अहम भूमिका निभा रहे हैं। इनसे बातचीत की है हमारी सहयोगी साक्षी ने, सुनिए। हम यहाँ पर स्टार्टअप महाकुंभ पर हैं, हमने देखा कि देखिए भारत में स्टार्टअप इको कल्चर कैसे बढ़ रहा है, हर रोज टियर 2 टियर 3 सिटीज से लेकर महिला जो है कैसे एंटरप्रेन्योरशिप और स्टार्टअप इको कल्चर को लीड कर रही हैं। हमने ये भी देखा कि नए नए आइडियाज़ जो हैं रूप ले रहे हैं, और कुछ एक ऐसा ही आइडिया हमने अभी यहाँ पर देखा, इनका नाम है अचित्रा और इनकी कंपनी का नाम है बिन बैग। ये आइडिया क्या है? ये आइडिया ये है कि देखिए आज के समय में हम सबके पास हार्डवेयर वेस्ट है, लैपटॉप से लेके मोबाइल फ़ोन से लेके आईपैड से लेके ऐसे काफ़ी सारे प्रोडक्ट्स हैं, और इनका जो है रिसाइकलिंग होना कितना ज़रूरी है हमारे एनवायरनमेंट के लिए। तो कुछ एक ऐसा ही विचार लेकर आए थे अचित्रा, आप अपना कहानी बताइए कि आपने बिन बैग के बारे में कब सोचा, कितने समय से ये स्टार्टअप चल रहा है, और आम जनता के लिए जो घर बैठ के देख रही है ये कैसे वो इसका इस्तेमाल कर सकते हैं? जी बिन बैग हमने करीब 8 साल पहले स्टार्ट किया था। ये एक मेरी खुद की ज़रूरत से स्टार्ट हुई थी कि मुझे मेरे घर के कंप्यूटर्स और लैपटॉप्स डिस्पोज करने के लिए कोई करेक्ट वे मैकेनिज्म नहीं है इंडिया में, एज़ यू नो। तो उसी से हमने स्टार्ट किया था, बट ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम ऐसा हुआ कि हमने देखा कंपनीज़ बहुत सारे ई वेस्ट जनरेट करती हैं, तो हमने स्लोली हमारे बिजनेस को ऑर्गेनाइजेशंस जो लार्ज क्वांटिटी पे यूएस जनरेट करते हैं उन पे फोकस करने लगे। तो आज हम 2 रिसाइकलिंग यूनिट चलाते हैं, एक बेंगलोर के पास है और एक गुवाहाटी असम में है।
जी बिल्कुल, जब आप ये आइडिया सोच रहे थे, आपके मन में क्या ऐसा ख्याल आया, क्या आपको लगा कि ये विजन जो है आप कैसे लेके गए, आपके टीम में कितने लोग हैं और क्या मुश्किलें जो हैं आप लोगों ने इन इन समय में देखी जिनको अब आपने कॉन्कर किया और अब विन बैक जो है स्टार्टअप महाकुंभ पर आए हैं आप? सर, आई थिंक सभी स्टार्टअप एक फेस से जाते हैं, जब वो एक इनिशियल एक आइडिया होता है, आपको पता नहीं कि आप बिजनेस मॉडल क्या है, आप पैसा कैसे बनाएंगे, आप ग्रो कैसे करेंगे। जनरली एक फाउंडर या दो फाउंडर मिलके एक आइडिया को टेस्ट करते रहते हैं, वैसी तरह हमने भी स्टार्ट किया। हमने मेरे गाड़ी में जाके घर घर से ई वेस्ट कलेक्ट किया, जाके उसको रिसाइकलर्स में दिए थे, दैट वाज आवर इनिशियल स्टार्ट। फिर हमने देखा कि हमको खुद का रिसाइकलिंग यूनिट ज़रूरत पड़ता है, नहीं तो कंपनीज हमको ई वेस्ट नहीं देती है, तो हमने फिर ई वेस्ट रिसाइकलिंग खुद सेटअप किया। उसके लिए हमने कुछ इन्वेस्टर्स भी हमारे बैकिंग में आए, हमने कुछ एंजल इन्वेस्टर्स, कुछ इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स से भी पैसा उठाए। तो आज ऐसा है कि इन एडिशन टू द टू रिसाइकलिंग यूनिट्स, आज हमारे पास 10 जनों का एक टीम है, अनदर 15 पीपल आर वर्किंग इन टू प्लांट्स। तो यस, आई थिंक एक आइडिया से आज जिस स्टेज पे है वो एक काफ़ी सारे अप्स एंड डाउन से, बट आई थिंक दैट्स वेयर वी आर टुडे। जी बिल्कुल, और आने वाले समय में घर बैठे हुए जो दर्शक जो इससे सीखना चाहते हैं, जो इसका जो हम जानना चाहते हैं कि क्या विजन है विन बैक की आपकी, तो आने वाले समय में आपको क्या लगता है कि हम लोगों को कैसे बता सकते हैं कि देखिए एनवायरनमेंट के लिए ये कितना ज़रूरी कदम है? आने वाले समय में देखिए और भी टेक्नोलॉजी यूज़ होगी, और भी इक्विपमेंट यूज़ होगी, हार्डवेयर और भी यूज़ होगा, तो आप क्या हल जो है और क्या संदेश जो है अपने दर्शकों को बताना चाहते हैं? जी, आई थिंक आपने जैसे कहा अवेयरनेस एक बहुत ज़रूरी चीज़ है। ये ऐसा नहीं है कि क्योंकि कंपनीज को कंप्लायंस की ज़रूरत है इसलिए ई वेस्ट रिसाइकिल करना चाहिए। आई थिंक एट इंडिविजुअल लेवल भी हमारे रिस्पॉन्सिबिलिटी है, क्योंकि जो फ़ोन आज मैं सोच रहा हूँ कि मुझे 10 रुपया कबाड़ी वाला ज़्यादा दे रहा है इसलिए मैंने उसको दे दिया है, वही फ़ोन जाके आपके घर के पीछे जाके रिसाइकल हो रहा है एसिड डाल के, जिसका जो आपके ग्राउंड वाटर और एयर को पोल्यूट कर रहा है। तो आई थिंक ये सब अवेयरनेस स्प्रेड करना बहुत ज़रूरी है। थैंकफुली आजकल के स्कूल्स, नए स्कूल्स में और या बहुत बच्चे लोगों को भी देखेंगे, दे आर ऑलरेडी अवेयर। सो आई थिंक स्कूल्स और वो सब में भी रिसाइकलिंग और यू नो वेस्ट के बारे में बोलना बहुत ज़रूरी है, एज मच एज मैथ्स एंड साइंस इज नेसेसरी। बिल्कुल बिल्कुल, और जैसे कि आपने कहा कि रिसाइकलिंग खाली सीमित नहीं है, या अपने जो है घर के कचरे के लिए वो सीमित नहीं है, खाली जो हम जानते हैं रिसाइकलिंग की डेफिनेशन को, उस सीमा से आप बाहर आइए, थोड़ा देखिए कि हार्डवेयर जो आप यूज़ कर रहे हैं, जो आप टेक्नोलॉजी यूज़ कर रहे हैं, उसका रिसाइकलिंग भी कितना ज़रूरी है हमारे देश के एनवायरनमेंट के लिए। तो बहुत बहुत धन्यवाद, आपने अपना आइडिया और अपनी विजन जो है NDTV के साथ शेयर करी। कैमरा पर्सन जेवियर थॉमस के साथ साक्षी बजाज, NDTV इंडिया के लिए। स्टार्टअप को लेकर एसोचैम को बड़ी उम्मीद है, और एसोचैम के वाइस प्रेसिडेंट संजय नायर से हमारी सहयोगी साक्षी ने बात की है, सुनिए। We're joined for an exclusive interaction with Sanjay Nair, the Vice President of ASSOCHAM. Thank you so much for your time and for this interaction. I'd like to begin by asking you, India is now home to over 1 lakh startups, 1.15 registered startups. The rise we are seeing in, of course, Tier 2, Tier 3 led startups altogether and women-led entrepreneurship is at a historic high. So a big leap really, and the Startup Mahakumbh showcasing that? Absolutely, I'm amazed at just the enrollments. We have waiting lists now. The vibrancy in this hall is just palpable, you can see it. Look, I think the real objective was to get founders, funders, incubators, innovators, universities, districts, states, international, all together. One big melting pot. And I think from our perspective, if founders and funders can get connected, if founders can find 3 or 4 good mentors, if people can find some good incubators and find some good connections. Right. Now, India's already performing really well and outperforming the startup eco-culture. But when do you think India can be leading innovation and the startup culture going forward? The way things are going and what I'm seeing here, and if we can do this couple more years and the government remains and is and will, I think, will definitely remain very enthusiastic and supportive, then it's up to all the folks who are here to come together and innovate and build for India, build for the world. What I'm seeing today, I think we should be at that stage in 5 years' time, be the number one startup ecosystem in the world. We should be, and we're also being facilitated by DPI, the kind of DPI work that the government has put in.
All this is our big facilitators. Yeah. प्रगति मैदान में चल रहे स्टार्टअप महाकुंभ में एक उद्यमी पहुंचे हैं, राजन नवानी। ये ई स्पोर्ट्स को रीडिफाइन कर रहे हैं, उनसे हमारी सहयोगी ने बात की है, देखिए। If you're wondering if we're at a real cricket stadium watching a real cricket match, well, you could be right, but we are at an e-gaming or e-cricket sporting event altogether, and the launch of that, really, the founder of Jet Synthesis, we have Mr. Rajan Nawani with us. Thank you so much for your time in this interaction. Take us through the highlights of this innovation as a sport altogether. Thank you, Sakshi, for being here. Well, you know, what we are launching today is the Global E-Cricket Premier League, you know, which we call GEPL, the world's first franchise-based e-cricket league based on a game called Real Cricket. We have been building Real Cricket for the last decade. We have over 270 million downloads for the game. That is 27 crore players, 1.5 crore players even today play the game for over an hour. From that, we pick the best 200,000, put them through a six-week rigorous tournament and championship, and then identify the top 100, put them into player drafts. And then we identified 8 teams that we built when we launched Real Cricket 24 to really herald the era of a new sport for the world. So it's not only a sport that, you know, we believe people from India and cricket-playing nations will play, but the entire video gaming industry, which has 3.5 billion gamers in the world today, that's nearly 40% of the world population, is our target market. You know, the video gaming industry is a $180 billion global industry, and what we have built from India for the world, first for India, is e-cricket, or what we can call simulated cricket, where, you know, players actually bring the best of their hand-eye skill, mobility on mobile phones, strategy to be able to win, you know, a game of cricket which is played on the mobile. It is still not really the same game which you would play on the street, because the skills needed there, the equipment needed there is very different. Here you need very high speed bandwidth, no latency, you need a good device, you need good team capability, you know, and the ability to then, you know, become the best version of yourself in the sport.